हाय दोस्तों, अगेन वेलकम इन माय चैनल। आज मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि कैसे आप व्हाट्सएप पर कोई भी नोटिफिकेशन की आप रिंगटोन चेंज करना चाहते हैं। मतलब जैसे आपको कॉलिंग आई उसकी रिंगटोन आप चेंज करना चाहते हैं, या तो आप किसी से जैसे चैट कर रहे हैं उसकी रिंगटोन आप चेंज करना चाहते हैं, या तो फिर किसी भी ग्रुप से जैसे आपको मैसेज आता है उसकी आप रिंगटोन चेंज करना चाहते हैं। तो कैसे आप बिल्कुल आसानी से वो रिंगटोन चेंज कर सकते हैं। तो इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखें, आपको पता चल जाएगा कैसे चेंज करना है। मैं बिल्कुल आसानी से आपको बताऊंगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपको अपना व्हाट्सएप ओपन कर लेना है। उसके बाद आपको जाना है जो 3 डॉट्स हैं उन पर जाने के बाद आप सेटिंग पर जाएंगे। उसके बाद आप देखेंगे ये जो आपको नोटिफिकेशन का ऑप्शन आ रहा है, इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो इसमें आप देखेंगे बहुत सारे आपको दिखा रहे हैं। जैसे नोटिफिकेशन टोन आपके मैसेज की दिखा रहा है, इसमें आप जो भी सेट करना चाहते हैं, मैं अभी ये सेट करके रखा हूँ। आप कोई भी सेट कर सकते हैं, यहाँ से आप बिल्कुल चेंज कर सकते हैं। वाइब्रेट के लिए आपसे मुझे जैसे कोई मैसेज आएगा तो आप ये तो डिफ़ॉल्ट कर देंगे तो वाइब्रेट नहीं होगी, ऑफ कर देंगे नहीं होगा। डिफ़ॉल्ट करेंगे तो वाइब्रेट जो आपकी जितना वाइब्रेट होता है फ़ोन आने पर या कुछ भी उस हिसाब से होगा। शॉर्ट करेंगे तो थोड़ा सा होगा, लॉन्ग करेंगे तो बहुत ज़्यादा वाइब्रेट होगा। उसके बाद आप देख रहे हैं कि ग्रुप के लिए नोटिफिकेशन टोन है। यहाँ से आप ग्रुप जैसे ग्रुप के आपके मैसेज आते हैं तो उसमें आप यहाँ से बिल्कुल आसानी से कोई भी आप रिंगटोन चेंज कर सकते हैं। उसके बाद देखेंगे कॉलिंग का। कॉलिंग के लिए आप कोई भी रिंगटोन यहाँ से लगा सकते हैं, जैसे जो भी आपको अच्छी लग रही है उसको लगा सकते हैं। मैं अभी इसको सेट कर लेता हूँ। तो इस तरह से आप इस वीडियो को देखने के बाद आप समझ गए होंगे कैसे कोई भी रिंगटोन व्हाट्सएप पर इजीली आप चेंज कर सकते हैं। तो यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, यदि अच्छा ना लगा हो तो डिसलाइक करें। धन्यवाद।